नमस्कार दोस्तों, मैं चिन्मय आपका स्वागत करता हूँ आज के एपिसोड में। आज हम इंफॉर्मेशन देने वाले हैं। ऐसी इंफॉर्मेशन है जो रिलेट करता है रिपेयरिंग में भी, लेकिन मोर ऑफ हम बात कर सकते हैं इसमें अंडरस्टैंडिंग बहुत इम्पोर्टेंट है, लॉजिक बहुत इम्पोर्टेंट है। देखिए दोस्तों, आपने कभी मतलब कई सारे एपिसोड्स हमारे देखे हुए हैं, या आप कभी शोरूम में जाते हैं, काफ़ी सारे कंप्लेंट्स देते रहते हैं। जो मेन इम्पॉर्टेंट कंप्लेंट हमेशा क्लाइंट का रहता है या राइडर का रहता है कि गाड़ी में से बहुत सारी आवाज़ें आती हैं। देखिए दोस्तों, जो इंजन आज मैन्युफैक्चर होता है हमारे भारत में, तो वो इंजन मोर ऑफ अभी एल्युमिनियम बेस्ड है। तो एल्युमिनियम जो रहता है वो बहुत ही ज़्यादा हल्का रहता है और उसमें काफ़ी सारे आवाज़ें जनरेट होती है, भले स्पेयर पार्ट ख़राब ना रहे तो भी। तो ऐसा प्रॉब्लम हो जाता है कि जब आप रिपेयरिंग करते हैं, तो रिपेयरिंग करते समय ज़्यादातर आप आवाज़ की वजह से इंजन खोल देते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि रिपेयरिंग के लिए आपको ये सब करना पड़े। लॉजिक लगाना बहुत इम्पोर्टेंट है। आवाज़ क्यों जनरेट होता है, आवाज़ को कैसे हम आप कम कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो चीज़ है ये बहुत इम्पोर्टेंट है। ये ज़्यादातर करके हम साइंस, यानी कि साइंस में पढ़ चुके हैं, या बोल सकते हैं कि हमने स्कूल में भी पढ़ा हुआ है इसके बारे में। तो जो सम गार्ड रहता है इंजन में, तो वो एक आवाज़ करता है। फिर इंजन के फिन्स रहते हैं, जैसे कि आपने अभी देखे। तो मैं आपको ये डेमोंस्ट्रेशन ज़रूर इसमें दिखा दूंगा कि इंजन से आवाज़ जो आती है, यानी कि हमिंग साउंड, जो बहुत ही ज़्यादा इरिटेट करता है जब आप गाड़ी चलाते हैं तब। तो वो आवाज़ उसको कैसे कम करना है, उसको क्या रिमेडी है, या हम उसको कैसे हमेशा इग्नोर करते हैं, जो नहीं करना चाहिए। बहुत ही सिंपल सी चीज़ थी और है, लेकिन हम काफ़ी हद तक और काफ़ी टाइम इसको इग्नोर करते हैं। तो आइए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। तो ये है बुलेट का हेड। देखिए दोस्तों, ज़रूरी नहीं है ये बुलेट में ही होना चाहिए। मोटरसाइकिल, कोई भी मोटरसाइकिल रहने दो या टू व्हीलर रहने दो, तो इसमें जो एयर कूल्ड इंजन रहता है, इसमें ज़्यादातर करके हमिंग का साउंड आने ही वाला है, क्योंकि पहली बात तो इसमें एल्यूमीनियम एलॉय यूज़ किया गया है, जो हल्का रहता है और काफ़ी हद तक हीट डिसिपेशन में यूज़ होता है। यानी कि एल्यूमीनियम फास्ट ठंडा भी होता है, जल्दी ठंडा होता है। तो इंजन कूलिंग के लिए ये मेटल रहना बहुत ज़रूरी है। ऑटोमोटिव में मेटलर्जी जो है, इंजीनियरिंग सेक्शन में बहुत सोच समझ के यूज़ होती है। ऐसे कोई भी मेटल हम इसको यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो है मेरे हाथ में, इसको कहते हैं ट्यूनिंग फोर्क। ये ट्यूनिंग फोर्क ज़्यादातर करके फिज़िक्स में यूज़ हो गया है हमारे कॉलेज में या स्कूल में, या ईएनटी स्पेशलिस्ट, यानी कि जो डॉक्टर्स रहते हैं वो यूज़ करते हैं, या ऑर्थोपेडिक है। काफ़ी सारे लोग ये चीज़ को यूज़ करते हैं। कॉमन टूल है। तो इसमें जो है ये आवाज़ जनरेट करता है बेसिकली। आपने देखा रहेगा कि ट्यूनिंग फोक में अगर एक जगह हम अगर इसको थोड़ा सा भी धक्का लगाते या हैमरिंग करते हैं, तो दूसरे पॉइंट के साथ ये कम्युनिकेट करता है और आवाज़ जनरेट होती है। आप देखेंगे। फिर से एक बार। और एक बार। आई होप आपको आवाज़ सुनाई दी रहेगी। तो देखिए दोस्तों, ये जो आवाज़ है, अगर एक जगह पे मैं हैमरिंग करता हूँ तो दूसरे के साथ वो कम्युनिकेट करता है, और बीच का जो गैप है, इसमें काफ़ी सारे वाइब्रेशंस जनरेट होते हैं। जो वाइब्रेशंस हैं ये इतने हाई फ्रीक्वेंसी पे रहते हैं, जिसकी वजह से हमें वो कंटिन्यूस साउंड आता है, यानी कि हमिंग आता है, यानी कि करके ऐसे आवाज़ आती है। तो यही बात ऑटोमोबाइल में भी होती है, क्योंकि एल्यूमिनियम जो है वो हमिंग जनरेट करेगा ही करेगा। ये चीज़ का आवाज़ कैसे कम कर सकते हैं? तो ये चीज़ का आवाज़ कम करने के लिए मैं आपको फिर से एक बार दिखा दूँगा। यानी कि
अगर मैं ये दोनों पॉइंट्स को मैं पकड़ता हूँ तो आवाज़ नहीं आती है। यही बात हमने समझ के लेनी है कि एयर कूल्ड इंजन में जो 2 सिरे आते हैं, जो फिन्स के जो एंड हैं, वहाँ पे हमें उसको पकड़ना है। तो इंजीनियर्स ने इसके ऊपर बहुत ही सिंपल सा इलाज निकाला था और है जो आवाज़ करने नहीं देता है। जो इलाज जो है, जो स्पेयर पार्ट जो है वो रबर डैम्पर्स। आप देख सकते हैं ये फिन्स हैं, ये फिन्स के बीच में जो गैप है इसमें हमिंग साउंड आता है, तो वो कम करने के लिए रबर के जो डैम्पर्स है वो रहने बहुत ज़रूरी है। ये जो रेजोनेंस आता है बेसिकली ये बहुत बहुत हाई फ्रीक्वेंसी रहता है। हमारे कान में जो आवाज़ आती है वो बेसिकली वाइब्रेशंस से जनरेट हो गई हुई आवाज़ है जो हमें बहुत ही सुनाई देती है। वैसे ही सम्प प्लेट अगर यानी कि इंजन गार्ड जो है जो नीचे से लगता है वो गार्ड में भी अगर गैप रहेगा इंजन से सम गार्ड में गैप रहेगा तो उसमें भी साउंड आने वाला है। सो दोस्तों याद रखना कि इसके जो इंजन के जो रबर डैम्पर्स दिए गए हैं यानी कि आप देख सकते हैं इसमें रबर डैम्पर्स लगाए गए हैं काफ़ी जगह पे जहाँ पे लॉक कर सकते हैं जहाँ पे एक्सेसिबल है वहाँ पे कंपनी ने रबर डैम्पर्स आपको लगा के दिए हुए हैं। इसको अगर आप निकालेंगे तो हमिंग साउंड आने का चांसेस ज़्यादा है। अगर ये आपकी गाड़ी में नहीं रहेगा तो आपको शोरूम से या डिस्ट्रीब्यूटर से या रिटेलर से आपको ये मिल जाएंगे और इसको लगाते समय ध्यान रखना है कि फिन्स ना टूटे। तो रबर्स को लगाते समय सोप वाटर से रबर मैलेट से आप उसको ठोक सकते हैं जिसकी वजह से वो आराम से अंदर जाएंगे। रबर मैलेट डेलिबरेटली यूज़ करना है ताकि कोई भी चीज़ डैमेज ना हो। तो ये जो फिन्स है यहाँ पे काफ़ी सारे आप देख सकते हैं कि अंदर जो रबर्स हैं वो अंदर की तरफ काफ़ी घुसे हुए हैं और जो फिन्स है वो लॉक हो रहे हैं। इसका कंसेप्ट इतना ही है जो अंदर का जो पैसेज है वहाँ पे रेजोनेंस किल करने के लिए आपके जो रबर्स हैं वो अंदर की तरफ तक जाने चाहिए ताकि हमिंग साउंड जो है वो डैम्प हो जाए। पूरा रबर आप लगा नहीं सकते क्योंकि एयर कूलिंग भी होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो गाड़ी जो है बहुत गर्म हो जाएगी। यही बात दोनों चीज़ों पे है यानी कि हेड पे तो लगाना ही है और इसका ब्लॉक पे भी लगाना ज़रूरी है। ये स्पेयर पार्ट हम ज़्यादातर करके इग्नोर करते हैं लेकिन इसकी अहमियत बहुत ही ज़्यादा है। तो दोस्तों हेड में तो आपने देख लिया, अब आता है आपको दिखाने का टाइम आता है ब्लॉक में इसके रबर्स कैसे लगाए हुए हैं। जो रबर पोजीशंस हैं वो बहुत एक्सेसिबल रहने चाहिए जब ये आप इसको लगाएँगे क्योंकि आप हर टाइम तो हेड या ब्लॉक खोलने वाले नहीं हैं, तो आपको अगर जगह पे बिठाना है तो एक्सेसिबल पॉइंट्स आपको ढूँढना है जिससे आपको अगर निकले रहेंगे तो लगाने में आसानी रहनी चाहिए। ये सब जो स्पेयर पार्ट्स है बहुत ही रेयरली मिलते हैं तो हो सकता है आपको ये ऑर्डर करवा के मंगवाना पड़े, हो सकता है इसमें टाइम जा सकता है। अगर टाइम लगता है तो भी कोई बात नहीं लेकिन इसको ऑर्डर करना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों आपने देखा कि जो हमिंग है इसका जो सॉल्यूशन है बहुत ही सिंपल है जो कंपनी ने ऑलरेडी दे चुके हैं लेकिन हम इसको इग्नोर करते हैं जिसकी वजह से हमारे ही गाड़ी में तकलीफ़ें शुरू हो जाती है। तो ज़्यादातर करके आप जो कंपनी फिटमेंट स्टॉक फिटमेंट कंपनी जो देती है उसके ऊपर ध्यान रखिए। कोई भी चीज़ निकालना अ, उस आपकी गाड़ी को हार्म कर सकता है, काफ़ी सारी दिक्कतें आपको क्रिएट हो सकती है, तो ध्यान रखना है कि कोई भी चीज़ आपने निकालनी नहीं है। स्टॉक फिटमेंट्स बहुत इम्पोर्टेंट रहते हैं। सो दोस्तों वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। काफ़ी सारे वीडियोस और इन्फॉर्मेशन मैं हमारे चैनल पे अपलोड करते रहूँगा ताकि आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिलते रहें। धन्यवाद दोस्तों।